एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल रुचि लाइफस्टाइल। और आज मैं आप लोगों के साथ एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो कि गाजर की हलवा की रेसिपी है। और ये मैं बहुत ही सिंपल तरीके से बनाऊंगी और बहुत ही जल्दी, जिससे कि आप तुरंत बनाएं और झटपट बना के खा पाए। तो चलिए आगे मिलते हैं। 500 ग्राम गाजर को क्रश करके रख लिया है, कद्दूकस करके। और मैं इसमें 1 लीटर मिल्क ऐड करने वाली हूँ, जो कि मैं अभी तुरंत इसे गर्म कर लूंगी। मैंने कढ़ाई रख दिया है और कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब मैं इसमें घी जो है वो ऐड कर दूंगी। और मैं इसमें घी जो यूज कर रही हूँ 2 बड़े चम्मच और हाफ टी स्पून, लगभग 3 चम्मच घी मैंने यूज किया है, जो कि मैं इसे अच्छे से गर्म कर लूंगी। हो जाएगा, फिर उसके बाद मैं क्या करूंगी कि ये गाजर को इसमें अच्छे से फ्राई करूंगी। और मैं बहुत ही सिंपल तरीके से गाजर की हलवा बनाती हूँ। और मतलब हो चुका है तो मैं इसमें ये जो गाजर है ये ऐड कर दूंगी। देखिए इस तरीके से ऐड कर दीजिए। पूरे गाजर को ऐड करके और इसे अच्छे से फ्राई कर लूंगी। गाजर को ऐसे चलाते हुए फ्राई कर लीजिए। गाजर को सही से फ्राई नहीं करेंगे तो क्या होगा कि जब आप इसे खाएंगे ना तो वो कच्चापन सा लगेगा, तो वो टेस्ट गाजर का हलवा जैसा नहीं आएगा। तो इसीलिए गाजर को अच्छे से फ्राई कर लीजिए। और गाजर जब फ्राई हो जाएगा तो आप देखिएगा इसका कलर भी जो है ना वो भी चेंज हो जाएगा और ये खाने में भी बहुत यम्मी लगता है गाजर का हलवा। दूध जो है वो उबल चुका है और गाजर जो है वो फ्राई हो रहा है। तो देखिए इसका कलर कितना अच्छा आ रहा है। ये फ्राई होगा उतना ही अच्छा कलर आएगा इसका। और खुशबू, जब आप इसे घी में फ्राई करेंगे ना, खुशबू तो इतना अच्छा आएगा ना कि कहिए ही मत। कुछ कैमरे के इशू के कारण मैं आप लोगों को नहीं दिखा पाई, पर जो गाजर है वो अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका था। उसमें मैंने 1 लीटर जो दूध था वो ऐड कर दिया था और उसे अब आपको पकाना है दूध के साथ अच्छे से। ये देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो रही है और इसे धीरे धीरे करते हुए हमें फ्राई करना है। और देखिए ये दूध जो है धीरे धीरे ये जो गाजर है ना वो सोखते जाएगी, तो इसी तरह ये गाढ़ा होते जाएगा। तो अभी इसे और थोड़ा फ्राई करना है। और देखिए हम लोग गाजर के हलवा के लिए गार्निश के लिए हम लोग किशमिश और काजू, बादाम और इलायची, मैंने 4 इलायची यूज किया है। जब ये पूरे अच्छे से फ्राई हो जाए तब हम इसमें इलायची जो है वो कूट के ऐड कर देंगे। और उसके बाद फिर हम इसमें चीनी भी ऐड कर देंगे। देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है। और देखिए कितने अच्छे से ये फ्राई हो चुका है, दूध जो है वो पूरा सूख चुका है। तो इस टाइम पे हमें क्या करना है ना, इसमें चीनी जो है आप ऐड कर दीजिए। आप जितना मीठा खाते हो उसके अनुसार ही चीनी ऐड करिए। इतना शुगर ऐड कर रही हूँ क्योंकि सभी का जो टेस्ट होता है वो अलग होता है। कोई ज्यादा मीठा खाता है, कोई कम। तो हमारे यहाँ थोड़ा सा कम खाते हैं, इसलिए इतना शुगर मैं ऐड कर दूंगी। और ऐड करने के बाद इसे चलाते हुए अच्छे से पका लीजिए। चलाते हुए पकाना है इसे। ये अच्छे से फ्राई हो चुका है और इसका दूध पूरा है। अब हम इसमें इलायची जो है कूट के रखे हैं वो ऐड कर देंगे और उसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसकी जो खुशबू आएगी ना इतनी अच्छी आएगी कि कहना नहीं। इलायची की जो खुशबू होती है वो बहुत ही अच्छी होती है। और इसी टाइम पे हम थोड़ा ड्राई फ्रूट भी ऐड कर देंगे, जैसे कि काजू, बादाम, किशमिश, ये आप ऐड कर दीजिए। और थोड़ा सा मैं रख ली हूँ गार्निश के लिए। और इसे मिक्स कर लीजिए। ये बनके रेडी हो चुका है और गाजर का हलवा खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही आसान रेसिपी है, आप कभी भी बना सकते। तो रेडी हो चुका है गाजर का हलवा और अब मैं इसे सर्विंग बाउल में निकाल लूंगी। ये बनकर रेडी हो चुकी है। अब मैं इसे गार्निश कर दूंगी, जो कि किशमिश और काजू और बादाम से इस तरह से गार्निश कर दें। तो इस तरह से गार्निश कर दें। गाजर का हलवा बनकर रेडी हो चुका है।
देखिए गाजर का हलवा बनकर रेडी हो चुका है। तो आप ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही आसान है और तुरंत आप इसे बना सकते हैं और खाने में भी ये बहुत ही यम्मी लगती है। और आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए रुचि लाइफस्टाइल, और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिए जिससे कि आपको हर एक नोटिफिकेशन मिल पाए और आप हर एक वीडियो मेरा देख पाए। तो बाय फ्रेंड्स।